ओह! ये क्या है? नो, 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 ये तो गिटार लग रहा है। ओह वाओ! ये तो बहुत अच्छा गिटार है। ओह! लाइट भी जल रही है इसमें। ओह वाओ! अच्छा, चलो इसको रख देते हैं और देखते हैं आगे और भी क्या मिलता है हमें। चलो, चलो, चलो देख ये तो ट्रेन लग रहा है, मेट्रो ट्रेन। ओह वाह! व्हाइट कलर का ट्रेन है ये तो। ओह नो, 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 चलो इसको चलाते हैं एक बार। कैसे चलेगी ये ट्रेन? ओह येस! ओह वाह! कितना सुंदर ट्रेन है। चलो इसको रख देते हैं और टोकरी को लेके चलते हैं। देखते हैं हमें और क्या साइकिल में कुछ रखा है। ये तो धनुष लग रहा है। ओह माय गॉड! ये तो भगवान श्री राम का धनुष है। चलो इसको भी रख देते हैं। और क्या है साइकिल में? ओह ये तो हाथी और शेर। ओह माय गॉड! शेर तुम तो बहुत खतरनाक हो। आओ, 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 तुम जंगल में रहते हो। अच्छा हाथी, हाथी को भी रख देते हैं। चलो इसे भी रखते हैं और आगे देखते हैं और क्या मिलता है हमें। हमें बहुत सारे खिलौने ढूंढना है आज। चलो देखते हैं आगे लेके चलो। ओह वाह! ये तो बहुत सुंदर ज़ाइलोफ़ोन। अच्छा, 2 डंडी भी है। देखो कितना सुंदर बज रहा है ये। ओह वाह! ग्रीन, ऑरेंज, ब्लू, रेड कलर में। ओह नाइस, वेरी स्वीट। कितना अच्छा है ये। पहिए भी हैं, व्हील, व्हील के साथ। ओह नो! चलो इसको लेके चलेंगे हम। वाह! बहुत सुंदर है ये। चलो, चलो, चलो तुम भी चलो। चलो आगे आगे और देखते हैं क्या है। ओह यहाँ पे कुछ है। यहाँ पे तो कार लग रहा है पेड़ के पास। चलो देखते हैं ये कौन सा कार है। ओह वाह! ये ऑरेंज कलर की कार है। ओह माय गॉड! ले लो इसे टोकरी में। चलो और देखते हैं। ये तो जीप है, ग्रीन कलर की जीप। इसे भी ले लेते हैं। और ये वाइट कलर की डॉक्टर कार। ओह माय गॉड! बहुत सुंदर। आगे और देखेंगे हम और क्या मिलता है हमें। ओह ये तो डॉल है, कलरफुल डॉल। कितना अच्छा है ये। इसको तो लेके जाना है। चलो तुम भी चलो। हम और देखेंगे और भी ढूंढेंगे खिलौने। बहुत सारे खिलौने ढूंढना है। ओह माय गॉड! यहाँ पे और भी है। 3-3 कार यहाँ भी रखी है। ओह एक जीप, ग्रीन कलर वाली जीप यहाँ भी है। अच्छा 2 जीप मिल गई हमें और एक रेड कलर की कार। हाँ ये डॉक्टर कार है। और ये येलो कलर की कार, स्पोर्ट्स कार। ओह वाह! बहुत सुंदर कार है। चलो, चलो बहुत सारे खिलौने मिल गए हमें। ओह यहाँ पे क्या है? ये तो मोटरसाइकिल है, बहुत बड़ा मोटरसाइकिल। लेकिन ये यहाँ पे क्यों पड़ा है? ओह वाह! ग्रीन कलर में बहुत सुंदर खिलौना है ये। इसको चला के देखते हैं थोड़ा सा कैसे चलता है ये। ओह नो! ये तो बहुत दूर जा रहा है। वाह! बहुत अच्छा खिलौना है ये। ठीक है और देखेंगे। ले लो टोकरी। चलो, चलो। ओ यहाँ पे भी कुछ है। यहाँ पे ये तो बंदूक लग रहा है और ये लायन और ये बियर, भालू। वाह! ये बहुत खतरनाक एनिमल है। चलो, चलो, चलो इनको भी लेके जाना है। आओ टोकरी में तुम भी। और बियर को भी ले लो, भालू को। हाँ, बहुत खतरनाक एनिमल होता है ये। ले लो इसे भी। और बंदूक। ओह! बंदूक को क्या बोलते हैं? गन बोलते हैं। वाह! बहुत सारे खिलौने मिल गए हमें। देखो कितने सारे खिलौने। ओह नो! वाह! मज़ा आ गया आज तो। बहुत खिलौना मिल गया हमें। वाह, वाह, वाह! सब्सक्राइब करो बच्चों।